नमस्कार मित्रों। छायावाद के एक आधार स्तंभ के रूप में प्रसिद्ध कवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की ध्वनि शीर्षक से लिखी हुई एक कविता आज आपके सामने मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। सुने जरा। अभी ने होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी ने होगा मेरा अंत। हरे हरे ये पात, डालियाँ कलियाँ कोमल गात, मैं ही अपना सोपन मृदुल कर फेरूंगा निद्रित कलियों पर, जगा एक प्रत्युष मनोहर। पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खींच लूंगा मैं, अपने नव जीवन का अमृत सहर्ष सींच दूंगा मैं। द्वार दिखा दूंगा फिर उनको, हैं मेरे वे जहां अनंत, अभी न होगा मेरा अंत, अभी न होगा मेरा अंत। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी।